पिछली बार की तरह इस बार भी तूफान बहुत तेज आया है, छप्पर फटने वाला है। जैसे कि पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था, ऊपर वाला देता है छप्पर फाड़ के देता है। पिछली बार मेरा छप्पर उड़ा था तो भगवान ने तो कुछ दिया नहीं। इस बार अगर उड़ के गया तो क्या मिलता है देखिए। बबलू भाई देखो, छप्पर की माँ का बोल यही जा रहा हूँ, जा रहा भी नहीं और रह रहा भी नहीं।